पाकिस्तान की रोडों पे और गलियों में गाड़ी चले और वो स्क्रैचलेस और डेंटलेस ज़िंदगी गुजारे, ये हो नहीं सकता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली है और मैं ऑटो लेवल्स की एक और रिस्टोर वर्किंग वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आज इस गाड़ी का हम रिव्यू लेके आए हैं, वर्किंग रिव्यू लेके आए हैं। ये 2018 ब्लैक सिविक का मॉडल है और इसके ऊपर मैं आप लोगों को दिखाता चलता हूँ कि क्या क्या काम होने वाला है और आज हम किन किन चीज़ों को रिस्टोर और रिपेयर करने जा रहे हैं। सो लेट्स गेट स्टार्ट द वीडियो। थैंक यू। सबसे पहले हम इसके आते हैं फ्रंट के ऊपर, और फ्रंट पे इस टाइम इसका जो काम होने वाला है ये आप को सामने है। इसका बम्पर जो आई थिंक यहाँ से जल चुका है, तो इसको हम रिपेयर करेंगे। बजाय इसके कि इसको हम टोटली चेंज करने के, इसे हम रिपेयर करेंगे। बम्पर की फिटिंग इस टाइम पूरी जो है वो हो चुकी है। इसके साथ साथ ये साइड फेंडर है जो कि डैमेज भी है और डेंट भी है। इसको ड्राई डेंट निकालेंगे ताकि इसको दोबारा से रीपेंट करने की ज़रूरत ना पड़े। इसको ड्राई डेंट निकालेंगे और इसके साथ साथ ये इसका दूसरा फेंडर है जिसके ऊपर भी 2 डेंट्स हैं। कोशिश करेंगे कि इसे भी हम ड्राई डेंट से निकालें ताकि इसके ऊपर दोबारा रीपेंट करने की ज़रूरत ना पड़े और इसका जनरल पेंट जो है वो ख़राब ना हो। थोड़ी सी ये लाइट यहाँ से डैमेज है इसकी, इसको भी हम रिपेयर करेंगे बजाय इसके कि ये चेंज हो। बम्पर की काफ़ी बुरी हालत है हर जगह से। इसको इसके माइनर जो हैं, इसके जहाँ जहाँ से ये ब्लास्ट हो चुका है, इसको रिपेयर करके बम्पर पूरा जो है ये पेंट करेंगे। एक साइड वाली लाइट जो है इसकी इंडिकेटर की, वो भी इसकी नहीं है और इसकी एक फोग लाइट भी नहीं है जो कि हम चेंज करेंगे। अच्छा, इसका राइट साइड का भी मैं आप लोगों को पैनल दिखाता चलूँ। पैनल के अंदर कोई ख़ास डेंट तो नहीं है, लेकिन इतने ज़्यादा और इतने गहरे स्क्रैचेस हैं कि इसको दोबारा से रीपेंट करने की ज़रूरत है, क्योंकि इसके क्लियर कोट और बेस कोट को जो है ये स्क्रैचेस ख़त्म कर चुके हैं और ये स्क्रैचेस जो है इस टाइम प्लास्टिक बॉडी के अंदर जो है जा चुका है टोटली। तो इसको हम दोबारा से रीपेंट करेंगे। पिछले बम्पर पे भी जो है ये काफ़ी जगह से जो है पेंट डैमेज हो चुका है, इसको भी हम रिपेयर करेंगे। जैसे कि ये देख रहे हैं आप, ये बम्पर टोटली यहाँ पे आई थिंक कोई चीज़ लगी थी और ये बिल्कुल ही खराब हो चुकी। लेफ़्ट पैनल के ऊपर भी सेम काम होने वाला है। कोई इतना मोस्टली ख़ास डेंट्स नहीं है इसके अंदर, लेकिन पैनल पूरा दोबारा रीपेंट होने वाला है।
वेलकम बैक। तो गाड़ी इस टाइम अपनी फाइनल स्टेज के अंदर है और इस पर तकरीबन तमाम वर्किंग प्रोसेस कंप्लीट हो चुके हैं। शहजादों, ये था आज का हमारा 2018 ब्लैक होंडा सिविक के ऊपर वर्किंग पैटर्न। अगर तो आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी के बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स मिलती रहें। अगर तो आपको हमारी सर्विसेज पसंद आई हैं और आपकी गाड़ी के ऊपर किसी भी किस्म की मेंटेनेंस की ज़रूरत है और आप चाहते हैं कि हम आपको ये सर्विसेज प्रोवाइड कर सकें तो ऑटो लेवल्स वर्कशॉप एक दफ़ा ज़रूर विज़िट कीजिएगा। साथ ही साथ अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। थैंक यू फॉर कोऑपरेशन। स्टे ब्लेस्ड, स्टे ट्यून्ड। अल्लाह हाफिज़।